हे गाइस, तो आज हमें यहाँ बिंगो मैड एंगल्स चाट मस्ती फ्लेवर की अनबॉक्सिंग करना है, जो है आईटीसी का रेनाउड कंपनी का है। तो एक्सपेक्टेशंस भी ज़्यादा ही होती हैं। पैकेट काफ़ी सोबर, सिंपल, कूल, पिंक एंड ब्लू कलर्ड, और बैक पे स्टोर लोकेटर है एंड ओके बारकोड्स दिए हुए हैं। दिस कॉस्ट 20 रुपीज़ वाला पैकेट है एंड it's swollen a lot than kurkure and other Lay's packets, and it is of 72.5 grams, unlike others जैसे कि कुरकुरे आते हैं 20 रुपये में 90 ग्राम्स। सो बेसिकली कुरकुरे कोई शेप नहीं होता, तो मैन्युफैक्चरिंग इज़ इजी एंड ये ट्रायंगल शेप में अच्छे से कार्व्ड होते हैं, हर चीज़ एकदम परफेक्ट होती है। सो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट इंक्रीजेस। सो लेट्स ट्राई टू ओपन इट। पैकेट दिखने में तो काफ़ी अच्छा है और ये साइड से खोल देते हैं। ओके तो देखिए आप कंपनीज कैसे बनाती है हमें, मतलब आप मान लीजिए 2/10 पैकेट 1/5 पैकेट में है आपका सामान और बाकी नाइट्रोजन सिर्फ हवा भरी हुई है। लिटरली आप साइड से देख सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ नीचे सेटल्ड है, बहुत कम। भाई छोटा पैकेट बना दो ना, क्यों कर रहे हो इतनी मेहनत। सो मोस्टली तो टूटे हुए ही हैं, बट वन विच इज़ परफेक्ट। सो इट इज़ ट्राइंगल, इक्विलेटरल टाइप ऑफ, कर्वी एजेस हैं थोड़े से एंड लुक्स नाइस। टेस्ट्स ऑल्सो नाइस। ओके हैव चटपटा टेस्ट। इसका नाम ही है चाट मस्ती। very typical Indian taste. I don't know what's it, but mixture of different masala, different spices, which gives a taste like Indian punch. See it how they are broken from above, and we can make different shapes. All rubbish, but they taste nice. Worth once trying. You should try them once. अरे मेरे कहने पे कर लो यार, और तुम सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो यार, चैनल को सब्सक्राइब करो यार। वीडियोस देखने में मज़ा आ रहा है ना, सब्सक्राइब करो। जितने भी भाई खाने की चीज़ें इंडिया में आती है इन कंपनीज़ की, हम सभी को ट्राई करेंगे। हर टाइप की कोल्ड ड्रिंक, हर टाइप की आइसक्रीम, हर टाइप के स्नैक्स। जस्ट लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल। फॉर मोर सच अपडेट्स चेक द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन।